आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपने अपने फ़ोन से ब्लूटूथ स्पीकर कनेक्ट किया है लेकिन ब्लूटूथ स्पीकर में से मीडिया साउंड नहीं आता है, मीडिया ऑडियो काम नहीं कर रहा है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो ये प्रॉब्लम ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स में नीचे आइए, ये ब्लूटूथ आएगा, ब्लूटूथ पे क्लिक करिए। यहाँ पे सामने ये कनेक्टेड आएगा, कनेक्टेड के सामने ये एरो आएगा, इस पर क्लिक करिए। ये फ़ोन कॉल्स आएगा, नीचे मीडिया ऑडियो आएगा। ये आपका मीडिया ऑडियो अगर ऑफ है तो ये मीडिया ऑडियो ऑन करिए। तो ये ऑन करने के बाद बैक आएंगे, ऑलरेडी ऑन है तो बैक आइए और चेक करिए अगर आपके स्पीकर में बैटरी कम है, 10-20% है तो चार्ज करिए स्पीकर को। कम चार्ज होने की वजह से ये प्रॉब्लम आ सकती है। हमारा स्पीकर ऑलरेडी चार्ज है। ये एरो पे क्लिक करेंगे, अनपेयर आएगा, अनपेयर पे क्लिक करेंगे। अगर फिर भी साउंड नहीं आएगा, अनपेयर करके अपने स्पीकर को पावर ऑफ करिए। तो ये हमने पावर ऑफ किया। फ़ोन की सेटिंग में ब्लूटूथ को ऑफ करिए, बैक आइए, नीचे आइए, ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऊपर ये मैनेज ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। मोबाइल के सारे ऐप्स आएंगे, नीचे आइए, ये ब्लूटूथ पे क्लिक करिए, फोर्स से स्टॉप करिए, ओके करिए। ऊपर स्टोरेज पे क्लिक करिए, नीचे क्लियर डेटा, क्लियर ऑल डेटा, ओके करिए। कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होगा। तो ये करके बैक आइए और बैक आने पर ऊपर आइए, ये मोर कनेक्टिविटी ऑप्शंस आएगा, इस पे क्लिक करिए। नीचे आइए, रीसेट वाईफाई मोबाइल नेटवर्क एंड ब्लूटूथ पे क्लिक करिए। नीचे रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करिए, फ़ोन का लॉक पैटर्न डालिए और ये ओके आएगा, नीचे ओके करिए। कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होगा, बस वाईफाई मोबाइल डेटा ब्लूटूथ की सेटिंग रीसेट होगी। तो ये ओके करिए, हमने ऑलरेडी कर लिया है। तो बैक आएंगे, सेटिंग में नीचे एडिशनल सेटिंग में आइए, एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करिए, जनरल विजन हियरिंग आएगा, हियरिंग पे क्लिक करिए। मोनो ऑडियो अगर ऑन है तो इसे ऑफ करिए। तो ये ऑफ करने के बाद अब बैक आ जाएंगे। अब चेक करिए, ब्लूटूथ स्पीकर में से मीडिया साउंड आएगा। फिर से स्पीकर को ऑन करेंगे। JBTech Bluetooth speaker ready to connect. Bluetooth mode. फ़ोन में ब्लूटूथ ऑन करेंगे, स्पीकर का नाम आ जाएगा तो क्लिक करेंगे कनेक्ट करने के लिए। नीचे पेयर करिए Connected. और अब चेक करेंगे, मीडिया साउंड आएगा। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।